फ्रेंड्स, कुछ सुन के मैं आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं एक काढ़ा की रेसिपी। सर्दी जुकाम में ये बहुत फ़ायदा करता है और सर्दी के मौसम में तो अक्सर हर किसी को, हर घर में सर्दी जुकाम किसी न किसी को होता ही रहता है, तो ये काढ़ा बहुत ही फायदेमंद करता है। तो इसके लिए मैंने लिया हुआ ये भी बहुत फायदेमंद करती है। लौंग लिए हुए 3 से 4 ये छोटी इलायची है और ये 2 बे लीफ हैं, तेज पत्ते हैं और ये काली मिर्च है। इसको बारीक थोड़ा दरदरा कूट लिया है मैंने। ये वाली काली मिर्च है, इसको लिया हुआ है मैंने। ये दालचीनी स्टिक है, इसको भी मैंने इस तरह से बारीक पीस लिया है। ये ली हुई है सामने। और साथ में मैंने ये कच्ची हल्दी होती है, ये मिल जाए तो बहुत ही बेटर है। अगर नहीं मिले तो दूसरी हल्दी का भी आप यूज कर सकते हैं। इसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। और ये अदरक लिया हुआ है मैंने। अदरक को भी ये इस तरह से मैंने कद्दूकस कर लिया है। पुदीने की तुलसी की पत्तियां ली हुई हैं मैंने साथ में। ये तुलसी की पत्तियां बहुत फायदेमंद करती हैं। साथ में मैंने ये मगर ली हुई है, ये वाली। ये अगर खांसी वगैरह हो जुकाम में तो ये बहुत फ़ायदा करती है। ये मगर होती है और ये बनस्का होती हैं, ये जड़ होती है बनस्का जिसका नाम है, इसका नाम बनस्का है। ये भी खांसी खुशी में बहुत फ़ायदा करती है। ये बनस्का और मगा जो है ये आपको जैसे पंसारी की दुकानें होती है वहाँ मिल जाता है आसानी से ये सामान, ये वाला। और ये मैंने एक बड़ी इलायची ली हुई है, इसको भी मैंने ले लिया है इस तरह से। इसका स्लाइड्स निकाल लिया है, इसको ले लिया है। एक बड़ी इलायची को लिया हुआ मैंने। ये सभी सामान हमारे काढ़े में जाएगा। गैस के ऊपर एक बर्तन रखा है, इसमें मैं ऐड करूँगी 2 गिलास पानी के ऐड करूँगी। पानी आप 2 से 2.5 गिलास यूज कर सकते हैं इसमें, ताकि इसको हमें थोड़ा काढ़ना होता है। अब इसमें ऐड कर दूँगी ये सारा ही, देखिए ये जो मैंने सारा सामान लिया हुआ था ये सब इसमें ऐड कर दूँगी। करने के बाद हम अच्छे से इसको जिस तरह से चाय उबालते हैं उसी तरह से उबालना है, लेकिन इसको हमने थोड़ा हाफ रिड्यूस करना है अच्छे से। एक टुकड़ा मैंने ये गुड़ का लिया हुआ है, इसको इसमें ऐड करूँगी। इसमें कोई चीनी वगैरह नहीं डालूंगी। गुड़ जो है ये पुराना गुड़ होता है, ये ब्लैक कलर का है, ये बहुत फ़ायदा करता है। तो आपको जो भी गुड़ मिले वो इसमें ऐड कर सकते हैं, बहुत फ़ायदा करता है ये सर्दी जुकाम में। तो इसको ऐड कर दूँगी। काढ़ा हमारा आधे से ज़्यादा रिड्यूस हो चुका है। लो टू मीडियम फ्लेम में हमने इसको काढ़ा है, फुल गैस में नहीं इसको मतलब कि रिड्यूस करना है, लो टू मीडियम फ्लेम में ही रिड्यूस करना है। तो ये काढ़ा हमारा बनके तैयार है। एक बर्तन लिया है मैंने, उसमें की छन्नी रखी हुई है, उसमें मैं इसको छान लूँगी इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हमने इसको सभी को छान लेना है। ये देखिए सर्दी जुकाम के लिए एकदम फ़ायदेमंद हेल्दी काढ़ा हमारा बनके तैयार है। लेकिन हमें इसे एक बार ही नहीं पीना है, इसको मतलब कि 3 पार्ट में डिवाइड करके हमने इसको थोड़ा थोड़ा इतना मॉर्निंग में पी लिया, इतना दोपहर में और इतना नाइट में, 3 पार्ट में डिवाइड करके पीना है। और बहुत फ़ायदा होता है इससे सर्दी जुकाम में। ये देखिए हमारा हेल्दी सर्दी जुकाम के लिए काढ़ा बनके तैयार है। रेसिपी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।